बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुशाहिदीन अलकराम के फ़िलहाल क्या है आप लोगों के ठीक है खैरियत से हैं दोस्तों। जिस वक्त की पुण्य फ्रेश अपडेट्स हैं शाहीन समुद्री तूफ़ान के हवाले से वो मैं आप लोगों की खिदमत पे लेके हाज़िर हूँ। आप लोग देख सकते हैं ओमान की CAA की तरफ से 7वां अलर्ट में शाया कर दिया गया, वार्निंग शाया कर दी गई है। मुझे इसका इंतज़ार था क्योंकि इस वक्त ये आती है। अभी 1:40 हुए रात के, अब अगला जो है सुबह 7 बजे के करीब आएगा। तो अभी ये जो वार्निंग शाया की गई है इसके अंदर ओमान की सिविल एविएशन अथॉरिटीज़ की तरफ से तमाम वो इलाके जहाँ पर बारिश हो रही है और हो सकती है वो तमाम बताए गए हैं। और इसकी पूरी तफसीलात क्या है आप लोग देख सकते हैं मेरी स्क्रीन के ऊपर। आप लोग देख सकते हैं ओमान की CAA की तरफ से बताया गया कि साउथर बातना और नॉर्थर बातना यहाँ पे अभी तक के मुताबिक हैवी रेंज हो रही है और आगे भी इसी तरह होती रहेंगी। इसके अलावा आप लोग देख सकते हैं बताया गया कि ज़ैरा गवर्नमेंट, बरामी गवर्नमेंट, दाखिलिया गवर्नमेंट, मस्कत गवर्नमेंट, शुमाली शिरकिया, जनूबी शिरकिया, इसके अलावा मुसद्दम गवर्नमेंट, इन तमाम जगहों पर अभी तक के मुताबिक रेंज हो सकती है। इसके अलावा आप लोग देख सकते हैं 100 मिलीमीटर से लेकर 300 मिलीमीटर तक की बारिश हो सकती है, यानी कि बहुत ज़्यादा बारिश एक्सपेक्टेड है आगे भी। ये भी अभी ओमान की CAA की तरफ से कंफर्म किया गया है। तो ये तो तमाम इस वक्त तक की ओमान की CAA की तरफ से बताया गया है। इसके अलावा आप लोग देख सकते हैं ये स्टेटमेंट शाया की गई है ओमान डिफरेंस के अंदर। इस स्टेटमेंट के मुताबिक आप लोग देख सकते हैं बताया गया कि सोइक के अंदर जो रहने वाले लोग हैं उनकी तरफ से अपील शाया कर दी गई है और बताया गया कि हमारे घरों के अंदर पानी आ चुका है और हम लोग इस वक्त तक के मुताबिक दूसरी मंजिल पर अपने घरों के अंदर मौजूद है। नीचे पहली मंजिल पर पानी आ चुका है और स्टिल अभी तक के मुताबिक बारिश हो रही है। तो हमारे लिए कोई हिफाजती इकदाम किए जाए। तो इस हवाले से जितने खारजी हज़रात हमको देख रहे हैं उनको भी यही कहेंगे कि आप लोग अपने घरों के अंदर रहें, सेफ्टी करके रखें, अपनी बाहर निकलने की कोशिश नहीं है। बाहर निकलेंगे तो ज़्यादा आप लोगों को तकलीफ और परेशानी हो सकती है। तो अल्लाह ताला आप सब की हिफाजत फरमाए। मस्कत के हवाले से काफ़ी सारे भाई कह रहे थे कि स्वीप के अंदर बारिश हो रही है। वाकई में अभी आप लोग देख सकते हैं बताया गया कि मस्कत और इसके आसपास के इलाकों के अंदर भी अभी बारिश हो सकती है। अभी तूफ़ान टल गया लेकिन बारिश जो है उसका मदार अभी भी मौजूद है ओमान के दीगर हिस्सों के ऊपर। तो इंशाल्लाह जैसे और भी अपडेट्स आती वैसे इंशाल्लाह आप लोगों को देंगे। फजल अजीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।